तोता कड़ी धूप में दूर दूर से बर्फ को लाता है और एक बर्फ का घर बनाता है। जब बर्फ का घर बनकर तैयार हो जाता है तो तोता मजे से घर में बैठकर गन्ने का जूस पीता है। फिर जब धूप लगती तो तोता घर के अंदर आराम करता है। फिर एक दिन तोता घर में नहीं होता है। तभी एक बदमाश तोता आता है और घर को फायर स्प्रे से पिघलाने लगता है। फिर तोता आता है और सब कुछ देखकर हैरान हो जाता है। लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।